अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं एक बड़ी आसान सी रेसिपी तिरामिसू की जो बहुत मज़े की भी है। सबसे पहले हम बना लेंगे एक्सप्रेसो। ये मैंने एक्सप्रेसो एक कॉफ़ी मशीन में बना लिया। आप इंस्टेंट कॉफ़ी में भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो ट्रेडिशनली होता है वो एक्सप्रेसो मशीन की ही होती है। तो ये मैं सबसे पहले एक्सप्रेसो बना रही हूँ मशीन में, क्योंकि ये जब तक फिर सारा सामान बन जाएगा ये थोड़ी सी ठंडी हो जाएगी। अब मैंने एक बोल में मैंने 2 एग योक्स डाले। एग योक्स के साथ फिर मैंने इसमें डाला तकरीबन 3 बड़े चमचे चीनी के। ये 3 चम्मच चीनी के डालने के बाद मैं 2 पैकेट वनीला शुगर के डाल रही हूँ। अगर आपके पास वनीला शुगर नहीं है तो कोई बात नहीं है, आप बस थोड़ा सा वनीला एसेंस डालें, उस सेम होगा। ये मैंने 2 पैकेट डाल दिए इसके, और इसको अब हम मिक्स कर लेंगे। ये मिक्सर से इसको मिक्स कर रहे हैं, इसके एक फ्लफी सी टेक्सचर हो जाएगी। अभी आप देखें ये ऐसे हो जाएगा, और इसको अब मैं एक छोटे से बोल में डाल के इसमें अब इसकी जो नेक्स्ट स्टेप मतलब कि नेक्स्ट क्रीम जो इसके साथ मिक्स होगी वो बनाने लगी हूँ। ये मैंने सबसे पहले इसके अंदर डाली हैवी क्रीम, एक पूरा पैकेट। इसके बाद ये मैंने 200 मिलीलीटर हैवी क्रीम यूज़ की जो मैंने बोल में डाली, और इसमें मैंने अब ये 1 पैकेट क्रीम स्टिफनर के डाल लिया, और अब ये मैं सही फिर से मिक्स होने दूंगा। और इसमें मैं फिर एक पूरा पैकेट मैस्कार्पोने का डाला, और जो पहले एग मिक्स बनाया था वो इसके अंदर डाल दी, क्रीम के अंदर जो हमने मिक्स की थी। ये सारा मिक्स होके फिर एक अच्छी सी टेक्सचर जैसी ये मैं आपको दिखा रही हूँ हो जाएगी। और जब ये हो जाएगा फिर ये हम बिस्किट्स ले लेंगे। इसको पहले कॉफ़ी में डंक करके हम ट्रे में लेयर करेंगे ऐसे। आप अगर चाहे तो कॉफ़ी के अंदर भी चीनी डाल सकते हैं, इट्स ऑप्शनल। तो मैं पहले बिस्किट्स कॉफ़ी में एक्सप्रेसो में डाल रही हूँ, उसमें डंक कर रही हूँ, और फिर ट्रे में लेयर कर रही हूँ, और उसके ऊपर फिर जो मैंने एग योक की एक मास्कारपोने और क्रीम की जो बनाई थी क्रीम, वो मैं लेयर करूँगी। आधा उसका यूज़ करूँगी पहले, और फिर एक और लेयर करूँगी बिस्किट्स की ऐसे। और जो पहले दूसरा आधा हमने छोड़ा था वो लेयर इसके ऊपर आएगी, और इसको ऐसे स्मूथली लेयर करना है ताकि हर बाइट में अमेजिंग फ्लेवर आए। और इसको फिर हम इन पहले ऊपर पाउडर डालेंगे कोको। ये फिर मैंने 24 आवर्स के लिए रख दिया था, और ये रेडी हो गई थी तैयार। नाजरीन, नॉर्मली इसमें अमरैतो डालती है जो कि अल्कोहल होती है। हमने उसके बगैर बनाई है, इसलिए इट्स फुल हलाल। और आप जब भी कहीं जाएं और तिरामिसू खाना चाहें तो वहाँ प्लीज़ पहले पूछ लिया करें कि इसमें कहीं अल्कोहल तो शामिल नहीं है। तो टाइम टू टेस्ट, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और ये देखिए, वाह, फ्लफी लुक्स। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुभान अल्लाह। कोई लफ्ज नहीं सिवाय इसके, इट्स टू गुड, टू गुड। अपना बहन भाइयों का, फैमिली का, दोस्तों का, सबका बहुत बहुत ख्याल रखें और मुझे दुआ में याद रखें। और ये जो है ये वीडियो मेरी बेटी ने बनाई है, उसको भी अप्रिशिएट करें। और प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करना ना भूलें, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें फैमिली एंड फ्रेंड्स को। और डेजर्ट की बात थी, डेजर्ट हमने बना दिया। इसके बाद नेक्स्ट जो है वो भी डेजर्ट की आएगी इंशाल्लाह। तो डिसिया की आएगी जर्मन में जो कहते हैं। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त। अल्लाह।